यकीन कीजिए, आप अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद लगाइए, अल्लाह ताला आपके साथ वैसा ही करेंगे जैसा कि आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उम्मीद लगाते हैं। सही बुखारी की हदीस में आता है, अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं अपने बंदे के साथ उसके गुमान के मुताबिक हूं। जब मेरा बंदा मुझसे उम्मीद छोड़ देता है तो बस फिर उसके साथ वही कुछ होता है जिसकी उम्मीद वो लगाए बैठा है। लेकिन जो शख्स आखिरी मौके तक, एंड तक मेरे साथ उम्मीद लगाता है, एंड तक मुझ पे भरोसा करता है, मुझ पे तवक्कल करता है, मुझ पे एतबार करता है, तो फिर अल्लाह ताला उसके साथ बिल्कुल उसी तरह